सर्दियों में सूखी खांसी होना बहुत आम बात है। तो अगर जिन लोगों को बहुत ज़्यादा खांसी हो रही है और गले में दर्द हो गया इस वजह से, और ये खांसी जा नहीं रही है और खांसते खांसते कई बार बिल्कुल रैशेस पड़ जाते हैं गले में, तो आपको बहुत सिंपल सा एक ट्रिक है। अदरक आपको घर में बहुत आसानी से मिल जाएगी। आपको क्या करना है, आप एक अदरक का टुकड़ा ले लीजिए, उसे घिस लीजिए और एक टुकड़ा अदरक लीजिएगा, उसको घिस के उसका जो जूस निकलता है उस जूस को कम से कम उसकी जो क्वांटिटी हो वो 1 चम्मच हो। तो आप क्या कीजिए, उसका जो जूस निकल रहा है अदरक को घिसने के बाद, उसका 1 चम्मच की जो क्वांटिटी है उसको पी लीजिए। इससे आपको क्या होगा, आप ये रात को सोने से पहले कर सकते हैं, या बहुत ज़्यादा खांसी है तो आप दिन में ले लीजिए। सूखी खांसी में आपको बहुत जल्दी आराम मिलेगा।